हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दी आवर यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हम लोग के पास है ये एम्पलीफायर। दोस्तों, इस एम्पलीफायर में देख सकते हैं इसमें इनबिल्ड स्पीकर होता है। ठीक है, तो देख सकते हैं दोस्तों इसका हालत कैसा है। तो चलिए दोस्तों, इसको आज हम लोग रिपेयर करते हैं और आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। तो चलिए पहले इसमें पावर सप्लाई देते हैं, करंट देते हैं और देखते हैं अंदर में क्या प्रॉब्लम है और क्या नहीं। तो स्विच ऑन कर दिए दोस्तों। तो चलिए इसका पावर ऑन करें। तो देख सकते हैं इसमें डिस्प्ले तो आ रहा है, ठीक है। और यहाँ एसडी कार्ड लगा हुआ है दोस्तों। और ये जिस आदमी का है उस भाई ने बोल के किया था कि एसडी कार्ड में सॉन्ग वगैरह सब है, ठीक है। तो आपको निकाल के दिखा देते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये 2 GB का सैनडिस्क का एसडी कार्ड है, इसमें सॉन्ग वगैरह है, ठीक है। तो चलिए इसको लगा देते हैं और फिर से लाइन देके देखते हैं कि क्या हो रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, हमारा जो एसडी कार्ड है वो प्रॉपर काम कर रहा है, ठीक है। सॉन्ग प्ले हो गया लेकिन इसमें कुछ भी नहीं बज रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, इसको खोलते और रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों, अभी हम इसको अच्छा से खोल लिए हैं, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों, इसको खोलने के बाद पता चला, देख सकते हैं जो ब्लूटूथ पैनल है, पैनल से हमारा जो आउटपुट वाला जो वो वायर है वो वायर डिसोल्डरिंग है, ठीक है। तो इसमें ये डिसोल्डरिंग है, प्लस इधर जो एक्स्ट्रा स्पीकर लगता है, स्पीकर का भी वायर डिसोल्डरिंग था। तो फ्रेंड्स, इसमें चलिए इसको अच्छा से सोल्डरिंग करते हैं। और इसमें देख सकते हैं दोस्तों 62 का IC लगा हुआ है। इसको टच करने से ये हमिंग कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जो हमारा IC है वो सही है। तो चलिए दोस्तों, इसको जो वायर है पैनल वाला वायर, इसको अच्छा से पोटेंशियल मीटर जो है उसमें लगाते हैं, सोल्डरिंग करते हैं। उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अभी हम अच्छा से इसको सोल्डरिंग कर दिए हैं और देख सकते हैं ये बजना भी स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये हमारा वायर यहीं से छूटा हुआ था। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं। देख सकते हैं इसका वायर जो है वो अच्छा से हम लगा दिए हैं और ये प्रॉपर अभी बज रहा है दोस्तों। हर एक चीज़ सही से वर्क कर रहा है, ठीक है। और दोस्तों, इसमें देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा स्पीकर है, एक्स्ट्रा स्पीकर का भी वायर हम लगा दिए हैं, ठीक है। इसको भी सोल्डरिंग कर दिए। चलिए दोस्तों, इसको फिक्स करते हैं, डब्बा ऊपर लगाते हैं, इसका ढक्कन उक्कन लगाते हैं और इसको अच्छा से आप लोग को दिखाते हैं साउंड टेस्ट। अभी ऑन कर दिए दोस्तों, देखिए इसका साउंड टेस्ट आपको। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा दोस्तों वीडियो कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।